कंचा लड़ाई राम राम भाई सारण है। तो कैसे हो दोस्तों, आप देख ले भाई मजा ला रहे प्लाटा का नहीं। ये सिस्टम हो रखी है भाई, ये गुस्से है भाई। वो आगे भाई प्लाटा ही कॉलोनी है वहाँ, गांव तो बाहर नहीं डाणी बस रही है वहाँ। ये लग रहा है मोटा मोटा बेर है, बागू बड़ बेरी हुए। ये बाड़ा उरा कंचे खेल लग रहा है, उरा ले भाई का स्वाद है। ये होगा गोल्डन, देखिए तो लोगों को बकरा ये देखो भाई कंचा वाला। ओए लड़ाई क्यों कर रहे हो? ये बाड़ा खेल रहा है, देख ले भाई। ये पिल्लू फोड़ दियो कंचा खातर, देख ले भाई। ओए लड़ाई मत ना करो, ये पिल्लू फोड़ दियो भाई। ये उजाड़ करियो को कंचा ना खिलाओ तो। बालक बोले मोटरसाइकिल में कितनी जान देखा, बालक लपट गया मोटरसाइकिल का। ये आगा था उठने लगी बाइक, फिर लपट गया वो बालक। आगा थी मोटरसाइकिल देख भाई कितनी उठ जाएगी। ले भाई ये देख कितनी ऊंची उठ गई मोटरसाइकिल। बालक कंचा भाई बड़ा ओ बड़ो दिन है रात कौन होता है? गाना बोल रहा है। राम भाई सारा ने आज भाई ये बार कैसे खेल दिया राम ने नहीं खिलाई यार भाई पिल फोड़ूंगा भाई। तू भाई तो ओए खिला दे कंचा, कंचा खिला दे बोल के भाई ये ना कंचा खिला ले भाई। देख भाई रिएक्शन कंचा ओए ना भाई हां बंदे कंचा खिलाओगे नहीं खिलाओ भाई नहीं खिलाओ। ओए लड़ाई लग रही। ओए ओ पिल्लू फोड़ दियो, ओ पिल्लू फोड़ दियो, ओ पिल्लू फोड़ दियो, ओ पिल्लू फोड़ दियो। बालका ने पिल्लू फोड़ दियो है, पिल्लू फोड़ दियो बालका ने। ओए तू क्या कर रहा है? ससु अरे नु कर दिया रे तू कर दिया भाई किस तरह का बोला यो, किस तरह का है? भाई तो कुत्ता उदास रहा कि बहुत बात गिरे काय कर लो मेरा भाई ठीक समय काय दू भाई लुक ले रे चलो मेरा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ दो आजू एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 आऊँ भाई रे देखो भाई हमने बेरो नहीं भाई कमेंट तो बता दियो कितने लुगा जो हमने बेरो तो भाई देखा भाई ओ भाई कमेंट तो दिखो भाई देखा भाई भाई कोई कितना लुक रहा भाई हो रहा आज फास्ट काढू भाई देखो भाई हमारा काढू वो लग रहा मजा